सो हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। वी आर बैक विद अनदर व्लॉग। आज हम जाने वाले एक सीक्रेट वाटरफॉल पे, जो कि है खारगर में। इतना भी सीक्रेट नहीं है, उसका लोकेशन हम गूगल मैप पे डाल देंगे। एंड टाइम वेस्ट नहीं करते, सीधा जाते हैं हाईवे से। सो फाइनली वी हैव रीच्ड हियर। हार्डली 10 मिनट का ड्राइविंग था। एंड लेट मी शो यू वेयर वी आर एंड व्हाट दिस नेचर लुक लाइक। सो सी विद अस। जस्ट 2 मिनट्स वॉकिंग फ्रॉम द मेन रोड हम लोग यहाँ पे पहुँच चुके हैं। एंड खुद ही देख लीजिए कि कितना अच्छा सीनरी है। बस
Mountain, greeneries, waterfall. अभी हम इतना सा करीब है, थोड़ा Just और। beautiful, just beautiful. One more thing, people travel a lot, spend like पानी जैसे पैसे बहा देते हैं, but sometimes there are some secret places besides you. So start exploring and enjoy the nature free of cost. गाइस, एक दुविधा हो गई है। मुझे जाना है ये रास्ते से जो एक नंबर दिख रहा है, मज़ेदार एकदम, मगर भाई मुझे यहाँ से ले जाना चाह रहे हैं। जब छोटा भाई साथ में हो तो उसकी जिम्मेदारी अपनी बनती है। अगर इसको कुछ हुआ तो मम्मी तो इट्स बेटर कि सेफ रास्ते से जाए एंड नॉट विद दैट एडवेंचरस। तो आई थॉट दैट ये एक डेड एंड है, बट हम जस्ट वहाँ से जाके आए, वहाँ पे मगर बहुत डीप है, मगर एक साइड से रास्ता है जहाँ से वो जा सकते हैं। सो लेट मी शो यू, बट इट्स ब्यूटीफुल। So finally we have reached. 2 घंटे बाद पानी का स्रोत हमने ढूंढ लिया है। यहाँ पे बहुत रिलैक्सिंग सा है। इट्स लाइक कमिंग टू नेचर एंड फाइंडिंग योरसेल्फ। इट्स जस्ट ब्यूटीफुल।
थंय जा थंय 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 मजा जा मजा तो जैसे आपने देखा हम लोग एंजॉय कर रहे थे यहाँ पे एंड थोड़ा और एंजॉय करने वाले हैं ये व्लॉग ख़त्म करके। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा रहेगा तो सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन भी दबा देना। ऑल्सो जैसे हम लोग एक्सप्लोर कर रहे हैं नियर बाय प्लेसेस जहाँ पे बिल्कुल पैसे नहीं लगते एक्सप्लोर करने के लिए, ट्रिप का ट्रिप हो जाता है एंड एन्जॉयमेंट का एन्जॉयमेंट विदाउट एनी मनी। तो यू वांट और एक ऐसा वीडियो जहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट आप ट्रैवल कर सकोगे एंड एक्सप्लोर कर पाओगे, तो सब्सक्राइब कर देना। सच नेचर सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबाना मत भूलना और जितने फ्रेंड्स के साथ उतना शेयर करोगे उतना जल्दी हमारा सेकंड वीडियो भी आएगा। थैंक यू गाइज फॉर वॉचिंग, स्टे ट्यून फॉर नेक्स्ट वीडियो। बाय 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 बाय। यहाँ पे हाँ, यहाँ पे सब्सक्राइब बटन है, यहाँ पे हाँ, वो क्लिक करो एंड सब्सक्राइब। थैंक यू।